और मैं अल्लाह पाक के हर फैसले पर यकीन रखती हूँ बेशक, क्योंकि मुझे यकीन है कि वो सब ठीक कर देगा। ये भी जानती हूँ कि सब्र का अजर भी देगा, और इस बात पर भी यकीन रखती हूँ कि वो मेरे हक में बेहतरीन ही फैसला करेगा। हर बात जानती हूँ यार, समझती भी हूँ, लेकिन फिर भी एक अजीब सी बेचैनी है, न जाने क्यों। शायद मैं थक चुकी हूँ, अब मैं आराम चाहती हूँ, मंजिल तक अब पहुँच जाना चाहती हूँ। ये जो सफ़र मेरा तवील होता जा रहा है, इसको ख़त्म करना है, क्योंकि ये मुझे दिन ब दिन